हेलो एवरीवन, दिस इज सलमान फिरोज। आज की इस वीडियो में आपको मिलाने वाला हूँ मिस्टर पाकिस्तान एहसन मुबीन के साथ। ये हमारे बड़े पुराने दोस्त हैं, हमारे सेंटर में आए हैं कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट के लिए। हमने इनका डाटा वगैरह, इनका मसल टेस्टिंग वगैरह ऑलरेडी कर लिया। अब हम डायरेक्टली चलते हैं अपने जी एडजस्टमेंट की तरफ। ठीक है जी एहसन साहब, एडजस्टमेंट करना स्टार्ट करें। सबसे पहले हम पेशेंट की लेग लेंथ मेजर कर लेते हैं। तो जैसे लेटे हमने इनकी लेग लेंथ मेजर की है। कैमरा ज़रा पास लेके आओ। आगे पास। ठीक है, इनकी ये वाली लेग तकरीबन हाफ सेंटीमीटर छोटी है इससे। अब ये कोई नेचुरल छोटी नहीं है, ये छोटी ढीला बिल्कुल ऐसा, ये नेचुरल छोटी नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ इनके ये पेल्वस की वजह से, पेल्वस टाइट होने की वजह से छोटी है इस टाइम, तकरीबन हाफ सेंटीमीटर। और बेसिकली इस तरह एक लेग शॉर्ट होने की वजह से आपका पेल्वस जब बैलेंस नहीं होता, पेल्वस आपकी स्पाइन की बेस है। अब इसको आप समझें कि 24 मंजिला इमारत है जिसकी बेस पेल्वस है। अगर ये पेल्वस ही स्टेबल नहीं होगा तो ऊपर की सारी बिल्डिंग अनस्टेबल होगी, और जिसकी वजह से लोअर बैक पेन, नेक पेन, इस तरह के मसले रहते हैं। तो हम क्या करते हैं कि बायोमैकेनिकल अलाइनमेंट करते हैं बॉडी की, जो कि कुदरती अलाइनमेंट होनी चाहिए, उसको दोबारा से रिस्टोर करते हैं ताकि इस तरह के मसले ना हो सके। चूंकि ये बॉडी बिल्डर हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो एक्सरसाइज करने वाले स्पोर्ट्समैन के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो मंथ में एक दफ़ा अपनी अलाइनमेंट चेक करवाए और दोबारा से इसको एडजस्ट करवाए। ठीक है, ऐसे ना बिल्कुल सीधे लेट जाएंगे। सबसे पहले हम इनके एडजस्टमेंट करेंगे इनके टेलस की, उसके बाद अब कल्केनियस की। सेम दूसरी तरफ टेलस की एडजस्टमेंट करेंगे, कल्केनियस की। ये थोड़ी सी काफ को स्ट्रेच हम कर रहे हैं इस टाइम। ऐसा पेन वगैरह तो नहीं हो रही कहीं? उसके बाद हम ये नी जॉइंट को थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे। ऐसा ना आप करवट ले लेंगे मेरी तरफ, सर नीचे, आराम से सर नीचे। अब इस टाइम हम इनके लंबोसैक्रल रीजन की एडजस्टमेंट करने वाले हैं। ये जिन लोगों को सायाटिका, लोअर बैक पेन होता है, उनके हम असेसमेंट के हिसाब से L4, L5 या L5S1 जिस जगह को भी हमने एडजस्ट करना होता है उसको हम आराम से एडजस्ट कर सकते हैं। तो इस टाइम हम इनके लंबर रीजन को थोड़ा सा एडजस्ट कर रहे हैं, इनके पेल्वस को, क्योंकि इनके पेल्वस में टाइटनेस है जिसकी वजह से इनकी एक लेग शॉर्ट है। डीप ब्रीद इन, ब्रीद आउट। क्रैक की आवाज आना है, ये बेसिकली आपके इसमें नाइट्रोजन के बबल्स होते हैं, गैसेस रिलीज की आवाज होती है। दो बबल आपस में आके ऐसे टकराते हैं जिसकी वजह से क्रैक की वॉइस आती है। तो बिल्कुल पेनलेस होता है। ऐसा ना आपको पेन तो नहीं हो रही है करवाते हुए? लंबा सांस लेकर बाहर निकालें। एक दफा और बस। अब ऐसा ना आप उल्टा लेट गए। अब हम आपकी थोरेसिक रीजन के एडजस्टमेंट करेंगे। डीप ब्रीद इन, आउट। Again, deep breathe in, out. Last, deep breathe in, out. क्योंकि ये लेग शॉर्ट थी, हम इसके मसल्स को थोड़ा सा स्कार टिश्यू ब्रेक करने के लिए वाइब्रेटर हमने यूज़ किया। बेसिकली स्पोर्ट्समैन के लिए अपनी स्पाइन की अलाइनमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसकी वजह यह है कि हमने एक्सरसाइज करनी होती है, अगर हमारा ज़रा सी भी किसी भी जगह पे सबलक्सेशन है तो वो आहिस्ता आहिस्ता क्रोनिक कंडीशन अख्तियार कर लेती है।
तो इसलिए प्लेयर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो अपनी स्पाइन को वीकली या मंथली बेसिस पे चेक करवाए। अब मैं आपके नेक की एडजस्टमेंट करने लगा हूँ। डीप ब्रीद इन, ब्रीद आउट कंप्लीटली। अगेन अदर साइड, डीप ब्रीद इन, ब्रीद आउट। अब हम आपके एसी जॉइंट के एडजस्टमेंट करने लगे। दूसरी तरफ ठीक है। ऐसा सब हमारा एक कायरोप्रैक्टिक का सेशन अब कंप्लीट हुआ, तो आपको कैसा फील कर रहे हैं? बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, बहुत रिलैक्स फील कर रहा हूँ मैं, बहुत कंफर्टेबल पहले से। जैसे कि मसल में मेरे पहले स्टिफनेस थी, मेरी नेक में पहले काफ़ी स्टिफनेस थी, तो मैं इजीली इसको मूव कर सकता हूँ। और इसके अलावा मेरी मेरी लेग में क्या कहते हैं, लेंथ कम थी एक लेग में, वो मेरी एडजस्ट हो गई। मैं यही कहना चाहूँगा कि स्पोर्ट्स पर्सन और स्पेशली स्पोर्ट्स पर्सन, और इसके अलावा वैसे भी अगर कोई स्पोर्ट्स पर्सन नहीं है और उसका सेडेंट्री लाइफस्टाइल है और वो सारा दिन आप डेस्क पे जॉब करते हैं, डेस्क पे बैठे रहते हैं, और मतलब आपकी मूवमेंट बॉडी की बहुत कम है, कोई फिज़िकल एक्टिविटी ज़्यादा नहीं है, तो उसके लिए बेहतर है कि आप डेली एक्सरसाइज करें और मंथ में एक दफ़ा अपना कायरोप्रैक्टिक सेशन ज़रूर लें, ताकि आप अपनी बोन्स की, अपने जॉइंट्स की और मसल्स की एडजस्टमेंट हो, ताकि अलाइनमेंट वगैरह। और मंथ में एक कायरोप्रैक्टिक सेशन ज़रूर लें, ताकि आपको इन फ्यूचर किसी किस्म की जॉइंट पेन या मसल पेन या क्रैम्पिंग वगैरह से आपको ऐसी कोई कंडीशन आपको फेस ना करनी पड़े। अच्छा, मैंने एक चीज़ आपसे पूछनी थी अपने व्यूवर्स के लिए कि जब हम ये परफॉर्म कर रहे थे तो उसमें बाकायदा क्रैक की वॉइस आती है, जिसे हम कहते हैं कड़ाका निकलने की आवाज़ आती है, गर्दन में भी हमने किया, लोअर बैक में भी किया, तो ये करने से कोई पेन वगैरह तो नहीं होती? नहीं, बिल्कुल भी, मुझे तो किसी किस्म की कोई पेन नहीं फील हुई। अमूमन पेशेंट्स भी डर रहे होते हैं कि हमने एडजस्टमेंट नहीं करवानी, तो लेकिन मैं उनको रिकमेंड करूँगा कि ये आप कायरोप्रैक्टिक सेशन जो है वो ज़रूर इसको जो है वो करवाएं, और इससे डरे मत, ये आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है। ठीक है एहसन साहब, थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं।